हेलो बनारस। सोचा थोड़ा पेपर पढ़ लेते हैं, आज की ताज़ा खबर ले लेते हैं, बट ये लोग मुझे ताज़ा खबर नहीं लेने देते हैं, इसीलिए मुझे पुराना खबर लेना पड़ता है। चलो अच्छा ठीक है, किचन में चलते हैं, लेट्स गो। ये लो, लेट्स गो से पहले ही तो ये अपने काम में लगे हुए हैं, मैं भी अपने काम में लग गई। चलो फिर ठीक ही है, जल्दी जल्दी खाना ही बना लेते हैं, क्योंकि पापी पेट का सवाल है, पेट भी तो भरना है, वरना कैसे ही वीडियो बनाएंगे। चलो थोड़ा टाइम मिलता है। अच्छा भाई, तुम मेरे पास क्या कर रहे हो? ओ ये रहा नमकीन का पैकेट, ठीक है ठीक है ठीक है। चलो उधर चलो, चलो नमकीन देते हैं हम। अच्छा ठीक है, मैं भी देखती हूँ। ओफ, अच्छा स्वाद